वैद्य जी, कफ क्या है, इसे कैसे डिटेक्ट किया जा सकता है और कफ से कैसी कैसी बीमारियां हो सकती हैं? कफ, वात पित्त कफ में 3 दोष है आयुर्वेद में माना गया है, वात पित्त और कफ। वातज व्याधि, पित्तज व्याधि और कफज व्याधि। वातज व्याधि जनरली न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, नर्वस सिस्टम की बीमारी है। पित्तज व्याधि जो है सो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, जो बेस और एसिड का जो बैलेंस है, जो फिजियोलॉजी है बॉडी का, उसका डिसबैलेंस है जनरली पित्तज व्याधि में। और कफज व्याधि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर से कफ है व्याधि होती है। कफ की व्याधि में ऐसे एक सिद्धांत है कि सर्दी खांसी जल्दी जल्दी होता है, कोल्ड उसको एलर्जी होगी, ब्रोंकियल हो सकता है, लंग्स में बीमारी हो सकती है, ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है, और ये कफज व्याधियां हैं सब। मोटापा हो सकता है, उसको अग्निमंद हो सकता है, डाइजेस्टिव सिस्टम कमज़ोर हो सकता है, ये सब कफज व्याधियां हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है, लेकिन यदि ये वात पित्त कफ 3 नाड़ियां हैं, ये बात की नाड़ी हुई, मणिबंध रेखा पर जो उंगली, एक पहली उंगली रखे वो बात को हम डायग्नोस करते हैं, इसका डेंसिटी, वॉल्यूम और वेलोसिटी देख करके। फिर इसके ठीक बगल में पित्त को देखते हैं और फिर कफ को देखते हैं। सबका यही देखते हैं कि उसकी गति कैसी है, उसमें आयतन कितना है, घनत्व कैसा है, कैसी उसकी चाल है, वृद्धि है या क्षय है। क्षय में मंद होगा, नाड़ी मंद होगी, और वृद्धि है तो उसमें पुष्ट नाड़ी मिलेगी, डेंसिटी उसकी अच्छी मिलेगी, वेलोसिटी ज़्यादा मिलेगी, और वॉल्यूम भी ठीक मिलेगा। और जब क्षय है तो कम मिलना शुरू होगा। तो ये तीसरी जो उंगली है, इससे हम डिटेक्ट करते हैं कफ को। तो कफ में हम ऐसा भी देखे हैं कि जिसको इम्यूनोडेफिशिएंसी है, रोग से लड़ने की शक्ति कम है, उसका शरीर में कोई चीज़ एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, जिसको शरीर में खाना भोजन न लगना कहते हैं। भोजन तो वह कर रहा है, पौष्टिक आहार ले रहा है, लेकिन उसके शरीर में शक्ति नहीं मिल रही है, इम्यूनोडेफिशिएंसी है, रोग से लड़ने की शक्ति कम है, और धातु की क्षीणता है, वह क्षय की ओर जा रहा है। ये कफ जब क्षय होगा तो ये सब लक्षण ही मिलता है। कभी कभी हम किसी पेशेंट को देखते हैं कि ये कफ की जो नाड़ी है तो बिल्कुल नहीं चल रही है, और नाड़ी दोनों हाथों में देखी जाती है। हम इसमें भी देखेंगे और इसमें भी देखेंगे, इसमें भी देखेंगे और दोनों हाथों में देखेंगे, दाहिने हाथ में भी बाएं हाथ में भी। वातज नाड़ी, ठीक इसके बगल में पित्तज नाड़ी और कफज नाड़ी। तो यदि कफ की नाड़ी क्षय है तो उसको शरीर में क्षय मिलेगा, बिल्कुल उसका शरीर में निर्माण नहीं हो रहा है, बिल्कुल वह रुका हुआ है। और हम इसको बढ़ाते हैं तो फिर उसको देखते हैं कि उसकी शक्ति बढ़ने लगती है। तो कफ को बढ़ाने के लिए हम उसको अश्वगंधा देते हैं, शतावर देते हैं, श्वेत मूसली देते हैं, क्रौंच बीज देते हैं, इस तरह से शिलाजीत देते हैं। तो ये कफ को मेंटेन करता है। ये साम्यावस्था में होनी चाहिए, इक्विलिब्रियम स्टेज इसका होना चाहिए, तीनों दोषों का इक्विलिब्रियम स्टेज रहे, साम्यावस्था रहे, तो रोगी स्वस्थ है। और जब डिसबैलेंस रहता है, असंतुलित रहता है, कोई कम है, कोई ज़्यादा है, कोई मंद है और कोई वृद्धि है, तो इसमें असाम्यावस्था है, तो ये रोगी होता है व्यक्ति। तो हम उसको देखना है कि कौन सी नाड़ी वृद्ध है और कौन सा क्षय है, कौन सा मंद है, कौन अधिक चल रही है, उसके हिसाब से उसका दोष का हम समन करते हैं। तो कफ के नाड़ी जब क्षय है तो वह क्षय की अवस्था में है, उसका शरीर में टिश्यूओं का निर्माण नहीं हो रहा है, और हम इसको फिर बढ़ाते हैं शिलाजीत, अश्वगंधा, क्रौंच बीज और शतावर दे करके, इस तरह से औषधि देते हैं। जनरली देखते हैं क्या कि कफ की नाड़ी यदि वृद्धि है, बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, ये वात और पित्त के तुलना में ये ज़्यादा चल रही है कफ की नाड़ी, जो तीसरी नाड़ी है ना, 1 2 तीसरी नाड़ी, ये कफ की नाड़ी। तो ये यदि ज़्यादा चल रही है तो उसको कोल्ड एलर्जी हो सकता है, बार बार सर्दी हो सकती है, दमा हो सकता है, फेफड़े की बीमारी हो सकती है। तो हम फिर उसको कफ को शांत करने का उपाय करते हैं। कफ को शांत करने के लिए है त्रिकटु है, त्रिकटु चूर्ण, प्रवाल पिष्टि, सीतोपलादी, स्वसारी, अब्रक, ये सब अब्रक जो है सो
हार्ट को, लंग्स को कंट्रोल करता है, ठीक करता है, साम्यावस्था मजबूत करता है, उसको इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। तो अबरक हुआ, बहेड़ा चूर्ण हुआ, टंकण भस्म हुआ, मल सिंदूर हुआ, इन सब चीज़ों को दे करके हम उसके कफ को शांत करते हैं। संजीवनी बटी हुआ, लक्ष्मी विलास रस हुआ, मुलेठी का काढ़ा, स्वसारी का काढ़ा, इस तरह से हम उसको देख, जो रोग के और रोगी के बलावल को देख करके, रोग का बल कितना है और रोगी का बल कितना है, तो दोनों को मिला करके एक डायग्नोसिस बनाई जाती है और फिर हम उसको मेडिसिन का सिलेक्शन करते हैं। लेकिन औषधियाँ ये सब देती हैं। कैल्शियम की कमी से भी कफज व्याधियाँ होती है, बार बार उसको सर्दी होगा, देखा जाए तो उसको कैल्शियम की कमी है, तो बार बार उसको निमोनिया हो रहा है, ब्रोंकियल अस्थमा है, सीवियर एक्यूट ब्रोंकियल अस्थमा है, तो उसमें फिर मल सिंदूर हमको मिलाना पड़ता है। तो इस तरह से हम उसको देखते हैं। एक साधारण सा कॉन्सेप्ट है आयुर्वेद का कि हम बात में वस्ती दे देते हैं, कफ में हम उसको अगर उल्टी करा दें तो कफ उसका शांत हो जाता है, वमन करा दें तो, और पित्त की बीमारी है तो उसको विरेचन करा दें। एक साधारण सा कॉन्सेप्ट है, तो इसको भी लेकर के चलना है, देखते हैं। लेकिन यदि बहुत ज़्यादा दुर्बल व्यक्ति है, बेड पर है, ऑन बेड है, तो उसको हम वमन करा नहीं सकते हैं, फिर हम मेडिसिन के द्वारा ही, औषधियों के द्वारा ही उसका शमन करते हैं, ठीक करते हैं। तो कफ की नाड़ी यदि वृद्धि है तो उसको कफज व्याधि है, सर्दी खांसी है, दमा है, निमोनिया है, ये सब है। और जब क्षय है तो इम्यूनोडेफिशिएंसी है, वह रोग से लड़ने की शक्ति उसमें कम है, टिश्यूओं का निर्माण उसका नहीं हो रहा है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, वह व्यक्ति कमज़ोर होता है भीतर से। इसलिए कफ की साम्यावस्था होनी चाहिए, इक्विलिब्रियम स्टेज होनी चाहिए, तो वह व्यक्ति स्वस्थ होता है। तो हम उसको साम्यावस्था में लाने के लिए, क्षय है तो अश्वगंध, शतावर, श्वेत मुसली, क्रॉन्च बीज, ये सब देते हैं, शिलाजीत देते हैं। और हम यदि बहुत वृद्धि है तो ये त्रिकटु, प्रवाल, बहेड़ा, इन सब चीज़ों को देखते हैं। अब हम औषधियों का सिलेक्शन रोगी की देख कर, नाड़ी देख करके ही किया जा सकता है। मान लिया कि वह पाइल्स का पेशेंट है, हाइपर एसिडिटी है और साथ में कफ भी है, ऐसा पेशेंट बहुत मिलता है, तो उस समय हमें सामंजस्य बैठाना होगा कि हम त्रिकटु उसमें ना दें, बहेड़ा चूर्ण ना दें। अगर दे देंगे तो उसको फिर रिएक्शन करने लगता है। लोग कहते हैं एक साधारण सी बात कि आयुर्वेद का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आयुर्वेद का कोई रिएक्शन नहीं है, तो ये भ्रांति फैलाई गई है। आयुर्वेद का के बारे में अंधविश्वास फैलाया गया है, ऐसा नहीं है, उसका भी साइड इफेक्ट है और उसकी भी रिएक्शन है। तो हम उसको देख करके देंगे कि उसका नेचर क्या कह रहा है, रोगी का क्या नेचर है, रोग का क्या नेचर है, और दोनों के हिसाब से, उसके नेचर के हिसाब से औषधियों का सिलेक्शन करते हैं और हम तब उसको डायग्नोस करके देते हैं और उसको बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो ये कफज व्याधियाँ इसी तरह से है। जय हिंद, जय भारत।